दोस्तों, यदि आपके बच्चे को सर्दी खांसी है और आपका बच्चा 6 महीने से बड़ा है, तो आपको एक आसान सा घरेलू उपाय बताता हूँ। आप पानी लीजिए, आधा गिलास पानी लीजिए और उसमें जीरा डालिए और उसको गर्म कीजिए। जब पानी का कलर चेंज हो जाता है, तो चेंज होने के बाद में उस पानी को गुनगुना कर लीजिए और दिन में 3 बार उस पानी को सुबह, दोपहर, शाम अपने बच्चे को दीजिए। आप देखेंगे कि बिना किसी दवाई के इस आसान से घरेलू उपाय से ही आपके बच्चे की सर्दी खांसी में बहुत आराम मिलने लगेगा और बच्चे को इससे कफ में राहत मिलेगी। जय